बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन। सिलसिला है गोट फार्मिंग का और आज मुझे अज़हर अटक से उनकी कॉल भी आई थी और ये अज़हर के कहने पे ही और उसकी डिमांड पे ये मैं पूरी सीरीज़ गोट फार्मिंग की ये कर रहा हूँ और हमेशा दुआ गो भी हूँ कि अल्लाह ताला उसको कैंसर जैसे मूजी मर्ज से फाइट करने का पूरा हौसला दे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे सेहत दे और दूसरे भी जितने बीमार हैं उनको अल्लाह ताला सेहत कामला अजला अता फरमाए। मेरी जान, गोट फार्मिंग के सिलसिले में अभी तक मैं डिफरेंट ब्रीड्स उनका जिक्र कर चुका हूँ और इस वक्त ज़ेरे बहस जो मौजू है वो नहायत ज़बरदस्त और बड़ी मारूफ बकरी है। इसका नाम है बरबरी। बरबरी बकरी जो है ये एक नहायत ही खूबसूरत छोटे बालों वाली नस्ल है जो कि दूध की पैदावार के लिहाज से कोई मीडियाकर ही समझ मतवस्त गिरा गए ये गर्दानी जाती है। और बरबरी नस्ल की जो बकरियां हैं ये कहाँ सिंध में, दादू में, सखर में, नवाबशाह में, मीरपुर खास में, साहिवाल में पंजाब साइड पे, लाहौर में, फैसलाबाद, जंग, सरगोदा, डेरा गाजी खां, ये अजला हैं जहाँ ये पाई जाती हैं। और इसको मकामी ज़बान जो है ना उसमें कहा जाता है बरबरी को बरबानी ये भी कहा जाता है और ख़ास कर फैसलाबाद, सरगोदा और जंग के अजला में ये कहते हैं जी बरबानी है ये बरबरी। तो इसकी जब इसके करैक्टरिस्टिक्स देखते हैं तो ये इसके करैक्टरिस्टिक्स में आम तौर पर इनका रंग बकरियों का सफ़ेद होता है जिसमें कभी कभार भूरे रंग के धब्बे उनका भी हमेशा आपको मिलेगा और सफ़ेद धारीदार लेकिन निस्बतन छोटा सर और 5 से लेके 8 सेंटीमीटर लंबे और नोकीले सींग और लंबी और पतली गर्दन और शाने इसके ये जो होते हैं शोल्डर्स ये भरे भरे से आपको मिलेंगे और ये हिरन की तरह ठोस और गठा हुआ जिस्म होता है इसका और टांगें सीधी होती हैं और मजबूत होती हैं। और आज मुझे जब बता रहे थे उन्होंने मेरी अज़हर ने भी ली है ये बरबरी तो वो काफ़ी कह रहे हैं कि हिरन की तरह है। वो मजबूत और दुम उसकी जो होती है 13 से लेके 15 सेंटीमीटर ये तक लंबी होती है और ये समझें ये बड़ी पुरबहार और दरमियानी साख्त का हैवाना होता है इसका। अब बरबरी नस्ल के ये करैक्टरिस्टिक्स हैं जो मैं आपको जो दूसरी बकरियों से ये डिफरेंट करती हैं। और ये इसकी जब हम पैदावारी सलाहियत देखते हैं नस्ल कशी का तो इसके मेमने जो हैं 14 से लेके 18 महीनों में ये बालिग हो जाते हैं और इनकी पैदावारी सलाहियत भी तकरीबन 8 साल तक जारी रहती है। और इसके मौसम बहार और मौसम ख़ज़ां में नर मादा का मिलाप यानी दोनों मौसम है मार्च अप्रैल या सितंबर अक्टूबर तो उसमें कराया जाता है। इनमें जुड़वा ट्विंस जो हैं बच्चे पैदाइश आम तौर पर होते हैं और उनकी और फालतू नर बच्चे सने बलूगत से पहले ही वो बिक जाते हैं, लोग फरोख्त कर देते हैं। और ये मेरी जान नहायत ही
خوبصورت قسم کا میں سمجھتا ہوں یہ جانور ہے. بکری بہت پیاری، اور 8 سال تک یہ سمجھ لیں اچھی خاصا ایک ٹائم ہے جو جہاں تک یہ بچے دیتی رہتی ہیں، اور ان کے بکرے بھی اور سانڈ بھی ٹھیک رہتا ہے. اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی اب اگلا جو 2 رہ گئی ہیں امپورٹنٹ بریڈ سے، ایک ہے گدی، اور اس کے بعد ہے جو مجھے بہت ہی پسند ہے والا بوجھے کون سی، وہ ہے کاموری. تو انشاءاللہ دونوں پہ ڈیٹیل میں کروں گا. اور ابھی کئی ایک جگہوں سے اور بھی فرمائشیں آ رہی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب وہ فلاں اس کا بھی بتائیں، فلاں کا بھی بتائیں. تو میری جان ساری انشاءاللہ ایک ایک کر کے، ابھی تو فی الحال جو بڑی معروف 12 نسلیں ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یہ سیریز ہے، اور ہمیشہ یاد رکھیں ہمیشہ جو ہوتی ہے نا ایک امپروومنٹ، اس کی ہمیشہ گنجائش ہوتی ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ پروگرامز بھی امپروو ہوتے رہیں گے. آئندہ ان کے ہو سکتا ہے ایک ایک کی میں تصاویر بھی دوں، اور ایک ایک کا جو تصاویر دوں گا اور کریکٹرسٹکس اور ہر چیز آپ نے ادھر سے پڑھی ہوگی، اور ساتھ ساتھ میں آپ کو وہ بھی دے دوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. اس پروگرام کا اختتام قرآن کریم کے پارہ نمبر 16، سورہ نمبر 18 اور آیت نمبر 88. اللہ رب العزت کا فرمان ہے، جو کوئی ایمان لائے گا اور کرے گا نیک کام تو اس کے لیے ہے بدلہ نیک. صدق اللہ العظیم. دعاؤں میں یاد رکھیں. فی امان اللہ. پاکستان، ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح 11 سے دوپہر 1 بجے تک لی جائیں گی، اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام 4 بجے سے 5 بجے تک لی جائیں گی. ان اوقات پر 0333 5121 879 پہ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں. شکریہ.